एक दोपहर शहर की चमकती सड़कों पर एक शानदार नज़ारा दिखा। एक चिंपैंजी सफ़ेद सूट पहने, काले चश्मे में, चमकते जूतों के साथ बड़ी शान से BMW शोरूम में दाखिल हुआ। सब हैरान रह गए। वो धीरे धीरे आगे बढ़ा, जैसे कोई सेलिब्रिटी आया हो। सेल्समैन घबरा गए, पर चिंपैंजी ने जेब से एक गोल्ड क्रेडिट कार्ड निकाला और बोला, M5 दिखाइए। सेल्समैन ने फौरन सबसे तगड़ी BMW M5 सामने लाकर खड़ी कर दी। चिंपैंजी ने गाड़ी की सीट पर बैठकर बोनट की थाप दी और मुस्कुराया, इसी में आज जू के बाहर ड्राइव पे जाऊंगा। पेमेंट स्कैन हुआ और गाड़ी निकल पड़ी। पीछे शोरूम वाले अब भी समझ नहीं पा रहे थे, ये कोई मजाक था या सच में स्टाइल का नया चेहरा। कहानी का नाम जेंटलमंकी की BMW।